Hi guys, it's a day 5 in Bali and we have checked out from hotel 4 points because we're going to a new place today called UBUD. Say hi. Hi. So Shana is chilling in the car और हम जा रहे हैं new place called UBUD. We'll be there for last 2 days. Yes baby. Say. So last 2 days in UBUD and then we'll head back to Mumbai. So yeah, let's go. Yes, Mama is showing. What do you want to say? Hi guys. And I love you. I love you. Thank you. So guys, here it is, the first waterfall. It's Tegenungan waterfall. Look at this. Yes. पूरा waterfall तो काफ़ी नीचे उतरना पड़ेगा, अभी जाएंगे हम वहाँ पे. And that is the famous club, the Omma club of UBUD. There you go. It's a pool club facing the waterfall. Let's see. अभी नीचे जाना है तो चलते हैं नीचे. So यहाँ पे एक cute little cafe है waterfall को facing. Check this out. And they are serving fresh coconut. Open करके उसका पूरा मलाई निकाल के. So we're gonna try that. Hi. That's a coconut. Thank you. See. That's a coconut. बहुत गर्मी है यहाँ पे तो यार शराय को पहले खिलाएंगे. एंड लुक एट दैट व्यू. दैट्स द वाटरफॉल व्यू. सो फाइनली वी आर हियर. वाटरफॉल के पास हम पहुंच चुके हैं. काफ़ी सारे स्टेयर्स थे, वो ऊपर से हम आए. बट लुक एट दिस ब्यूटी. इट्स सो ब्यूटिफुल. चेक इट आउट. और यहाँ है द फेमस क्लब, बीच क्लब बाली, ओमा डे क्लब बाली. तो let's see, we'll go here also in some time, but पहले waterfall के लिए जाएंगे. So guys, that was the waterfall. काफ़ी सुंदर और हमने बहुत सारे pictures और reels दिए हैं. Please check out on our Instagram. I'll mention the handles here. अगर आप नहीं follow कर लो, please follow. All the Bali pictures and reels you'll be able to see on Instagram. So it's a beautiful spot for some pictures, and we took a few amazing pictures. Bye bye waterfall. So guys, we are at Omma Bali finally, and we'll just have some food and then probably we'll go to the park. And here is Shania. Shayu, what you doing? Eating noodles. Eating noodles? Okay. So we'll just have some food and then we'll head to the pool. Here you are. Say hi guys. Hi guys. Hi guys. Here we are at Omma. We just had our food. वो रहा waterfall, ये रहा इनका pool. तो अभी हमारा plan है यहाँ pool में जाने का नीचे. Actually गर्मी बहुत है, but there's a little shade there, so let's see. That's pool. We're gonna go inside. So guys, हम आ चुके हैं pool पे और अभी बस pool में जाएंगे. And Shania can't wait to see. Ready to go in. तो यहाँ पे शनाया और नेहा करते हुए फन. शनाया को बेचारी को कब से पूल जाना था. शी सो हैप्पी. वाटरफॉल साइड आ रहे हैं. स्विमिंग मम्मा होल्डिंग. So guys, after the amazing time at the Omma Bali Resort and at Waterfall, we now come to a temple, Tirta Empul temple. यहाँ का बहुत ही famous temple है और यहाँ पे एक holy spring है जिसमें आप dip लेते हो तो you get a lot of blessings. So अभी हम वहीं आए हैं. So yeah, let's go. तो यहाँ से वो temple का entry है. तो इंडोनेशिया में भी they follow Hindu culture और त्रिमूर्ति को ये मानते हैं, ब्रह्मा विष्णु महेश. तो उसी की पूजा होती है यहाँ पे. तो काफ़ी सिमिलर है रिलीजन वाइज हिंदू, लेकिन इनके ट्रेडिशंस बहुत अलग हैं. तो टेम्पल्स में जो भी ट्रेडिशन फॉलो होता है काफ़ी अलग है. बेबी दे आर गिविंग यू सरोंग्स ताकि आप नीचे पहन लो जैसे मैंने उलुवाडू टेम्पल में था. सो हियर यू गो ऑन विद द सरॉन्ग. एंड अब चल वो रहा सैंडी. शनाया इज स्लीपिंग और सैंडी ने भी पहन लिया सरॉन्ग. लुक, एवरीबडी इज वेयरिंग. कितना अच्छा लग रहा है. तो गाइस अभी अंदर आके होली स्प्रिंग में जाने के लिए देयर इज़ अ स्पेशल कस्टम जो आपको ये पहनना पड़ता है, ग्रीन अटायर.
और आई शो यू मेरा कैसा है. फीमेल्स आर ऑल्सो वेयरिंग एंड मेल्स आर ऑल्सो वेयरिंग. ये पहन के बच्चों के लिए नहीं है, ये पहन के यू हैव टू गो. जो ट्रेडिशनल जैसे हम प्रसाद चढ़ाते हैं वैसे जो यहाँ का ट्रेडिशनल है वो हम ले रहे हैं अभी. तो वो अंदर जाके चढ़ाएंगे. हम यहाँ देखो सब लोग जैसे, एंड वहाँ कुछ लोग बैठ के प्रे कर रहे हैं. यहाँ पे अभी हम भी चढ़ा रहे हैं वो प्रसाद जो लिया था. और यहाँ अगरबत्ती जो होती है वो लगानी होती है. इट्स सो गुड टू सी सो मेनी डिफरेंट ट्रेडिशंस, कल्चर्स. सो ये है वो होली स्प्रिंग जहाँ लोग जाके प्रे भी करते हैं और एक डिप लेते हैं. तो हम भी अभी बस वहीं जा रहे हैं. रसायन शनाया एंड आई एम आल्सो गोइंग. यहाँ ऐसे लाइन लगी है पूरी और आपको ऐसे जाना है. और हर वो स्प्रिंग जो वहाँ से निकल रहा है पानी, हर एक के अंदर आपको एक बार जाके प्रे करके आगे बढ़ते जाना है. दैट्स द ट्रेडिशन. रहे सैंडी एंड शनाया इन द होली स्प्रिंग. और वो देखो शनाया डर रही है पानी में. एक्चुअली पानी बहुत ठंडा है. तो सैंडी करके आएगा उसके बाद मैं जाऊँगी. Really? So guys, Yaya did Naina in the Jai pool. Do Jai. Sure? ठंडा था? ठंडा पानी? ठंड कैसे लगता है? ठंडा का लगा. किशी? मम्मा किशी? No fishy for mama. थैंक यू. सो गाइस फाइनली इट्स डन. काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था और काफ़ी पीसफुल और पॉजिटिव जगह है ये. सो वेरी नाइस ट्रेडिशन एंड आई थिंक अ ब्यूटिफुल टेम्पल टू विजिट. तीर्था एम्पुल टेम्पल इन उबुड. गाइस नेक्स्ट स्टॉप हम आए हैं कॉफ़ी प्लांटेशंस में. यू कैन सी. और यहाँ पे दे हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉफ़ीज़. ये लोग टेस्ट भी करवाते हैं. कॉफ़ी प्लांट. These are the beans, the green one. Okay. You saw the green one? Yeah. Oh, there are the coffee beans So the actually. color will turn red when See, it's ready. these are the coffee When beans. it's ready. और जब ये रेडी हो जाते हैं तो ये रेड और मरूनिश कॉफ़ी बीन्स का कलर ले लेते हैं. ठीक. वाओ. चॉकलेट कोकोआ पाउडर जो होता है कहाँ? वो जो लगे हैं बड़े रेड वन, रेड वन. वाओ गाइस लुक एट दैट. वो जो रेड लग गया है वहाँ उससे कोकोआ पाउडर बनता है चॉकलेट का. नाइस. और गाइस सबसे अच्छी चीज़ थी यहाँ सडनली इट स्टार्टेड रेनिंग एंड रेनिंग वेरी हैवीली. और एकदम से इतनी गर्मी से एकदम ठंडा हो गया मौसम. लाइक कांट बिलीव वेदर चेंज इतना ड्रास्टिक हुआ है. बट दिस गाइज वाज सो स्वीट. जो भी यहाँ आ रहा है कॉफ़ी प्लांटेशन में दे आर गिविंग अम्ब्रेलाज फ्री ऑफ कॉस्ट. लाइक नो रेंटल नो सेलिंग. दे जस्ट गिविंग इट टू यूज़ ताकि आप जाके देख सको. दैट्स सच ए नाइस हॉस्पिटैलिटी. वेरी नाइस जेस्चर. Luwak coffee. Sorry? Have you heard about Luwak coffee? Luwak coffee is one of the most expensive coffee in the world. Oh, अच्छा. Which is made. So guys, interesting fact is कि this animal is called luwak और ये बाली का लोकल है. एंड आपने अगर लुवाक कॉफ़ी के बारे में सुना होगा, इट्स द मोस्ट एक्सपेंसिव कॉफ़ी इन द वर्ल्ड. वो इसकी ये लुवाक एनिमल की पॉटी से बनता है. यू दैट्स द मोस्ट एक्सपेंसिव कॉफ़ी. आई एम श्योर यू मस्ट हैव ट्राइड. अगली बार आप सबसे महंगी कॉफ़ी अपने मेन्यू में देखोगे तो सोच लेना मतलब वो किससे बनी है. They choose by themselves. And then they produce expensive coffee in the world. So this is actually the potty of that animal. ये देखो ऐसा. और जो एकदम कॉफ़ी. हाँ, it's actually looking like वो जो रखे होते हैं ना बीन्स यहाँ पे कैफेज में नहीं रखे होते. पहले पॉटी आता है उसको फिर ये ड्राई करते हैं एंड फिर ये वॉश करके ऐसे क्लीन हो जाता है लाइक पीनट्स. देन दे पील इट. Remove the layer. Oh, peel it. So The seed inside is never attached to the potty. Okay. It's got to protect from the. जो अंदर का मेन सीड है तो अंदर का सीड जो है उससे There is shell in the outside. कॉफ़ी बनती है. सो इट्स नेवर टच टू द पॉटी. ओह दैट्स नाइस. You will not drink. मतलब आप पी सकते हो कॉफ़ी. This is also peel it.
So he's saying you will not drink potty, nothing to worry. वो देखो ना, अब उसको वो रोस्ट कर रहे हैं एंड फिर इसके कॉफ़ी बनेगी. रोस्ट कर रहे हैं, यहाँ पाउडर हो रही है, वो कॉफ़ी और बनेगी. ठीक है ना, आई एम इंटरेस्टेड. तो पॉटी के अंदर एक सीड निकलता है जो कभी टच नहीं होता है बॉडी को, देयर सेइंग. और यहाँ सब रोस्ट होके, छिल के, रोस्ट होके, पाउडर होके, फिर उसकी कॉफ़ी बनती है. चलो भाई, कॉफ़ी बन रही है. क्या बात है. सही, जोर से, जोर से. एक्चुअली कॉफ़ी बन रही है और अभी हम टेस्ट करेंगे कॉफ़ी. दिस इज़ द प्लेस टू सिट. काफ़ी सुंदर है ये जगह और यहाँ बैठ के हम कॉफ़ी टेस्ट कर सकते हैं. वेरी इंटरेस्टिंग एक्चुअली. लाइक आई एम अ कॉफ़ी लवर, तो ये सब सुन के काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है. एंड लुक एट ऑल दीज कॉफ़ी प्लांटेशंस, ब्यूटिफुल. दिस इज दैट लुआ कॉफ़ी आई वाज टॉकिंग अबाउट. ये देखो, एंड हियर इज द स्टोरी. आप पॉज करके यू कैन रीड दिस, जस्ट व्हाट आई टोल्ड यू. सो ये हैं सारे टेस्टर्स कॉफ़ी के रिटन हियर, तो वी कैन टेस्ट इट और जो भी अच्छा लगेगा वो कॉफ़ी पाउडर. Shayu, I want coffee. Can you give it to Mama? Don't touch, it's hot. It's hot. Do you want to have coffee too? No, it's okay. Mama can have. Okay, I'll take coffee. पूरे कॉफ़ी टेस्ट करने के बाद ये इनका स्टोर है, तो वो सैंपल सारे फ्री थे. आपको जो अच्छा लगा आप इसमें से उठा लो. ये हमें अच्छा लगा, ये टर्मरिक टी और एक इनका बाली कॉफ़ी एंड कोकोआ था. शायू, तुम्हें क्या अच्छा लगा? ये कुछ कॉफ़ी लिए हमने और भाई को बोल रहा हूँ मैं थोड़ा नेगोशिएट कर लो. अब देखते हैं. Started raining और देखो कितना जोर से बारिश हो रहा है. माय गॉड, मतलब हमने बाली की गर्मी भी देख ली और मॉनसून भी. वो हम लोग वेलकनो देखने आए थे यहाँ पे, बट बारिश हो गई, धुंध हो गया, तो पोपट हो गया क्योंकि धुंध की वजह से कुछ नहीं दिख रहा. दिखाते हैं आपको. वहाँ पे वेलकनो है, दिखा आपको? नहीं ना, हमें भी नहीं दिखा क्योंकि भाई कुछ दिख ही नहीं रहा. देखो, बट यहाँ पे आके ना एकदम ऐसे शिमला टाइप फील आ गई. पूरा बारिश, पहाड़ एकदम से. ये देखो, फुल ऑन. So guys, finally we've reached a hotel at UBUD जहाँ हम रुकेंगे for 2 nights, today and tomorrow, before we head back to Mumbai, and I'll show you how it looks. So we are at Sthala Hotel. It's by Marriott Group, and right now sunset is happening right there. तो आपको शायद नहीं दिख रहा होगा, but it's amazing. It's beautiful. Let's see. Last 2 days in Bali. It's time. I don't want to say bye-bye, but time just flies when you're on a vacation.